पांड्यानଙ୍କ ପାଇଁ ବିଜେଡିରେ कंपन नवीन को खास नेता और नेत्री को मिलुनी गुरु दायित्व पार्टी खोलु नथिबा नेता मंत्री नवीन को करुछंती आक्रमण मुह खोली समस्ते कहउछंती पांड्यानଙ୍କ ପାଇଁ सब नाट। उपराष्ट्रपति निर्वाचन में बीजेडी भाग न नेबा फल यार कि प्रभाव राज्य और राष्ट्रीय राजनीति में पड़िबो ताहा गोटे पटे चर्चार विषय। एणे दल भितर सबकिछि ठीक ठाक नथिबार एकाधिक घटना सामना को आसिलानी। सबुठारु बड़ कथा हैला जे बीजेडीर वरिष्ठ नेत्री श्रीमयी मिश्र सामाजिक गणमाध्यम धृतराष्ट्र उपाख्यान कही हटचमट सृष्टि करछंती। तेणे महाभारतर श्रीकृष्ण प्रसंग को लेखि यार प्रतिवाद करिसेंती अन्य एक गोष्ठी। यह बीजेडी भितर थिबा आभ्यंतरीण विवाद को पदारे पकाउछ बोली कुहागले अत्युक्ति हेब नाही। ए घटना को बीजेडीर साधारण कर्मी माने मध्य सहजरे ग्रहण करि पारुनाहति। जोठी बीजेडी शासन क्षमतार थिबा बेले केही काहारी विरोध रे मुह खोलिबार दुस्साहस करि पारु नथिले एबे क्षमता जिबा परे केही काहाको मान नथिबा दृष्टिगोचर हेउछि। ए किछु मास भितरे बद्री पात्र, प्रफुल्ल मल्लिक, रणेन्द्र प्रताप स्वाई, देवाशीष सामंतराय, भूपिंदर सिंह, शशिभूषण बेहेरा और अरुण साउंक भली दलर वरिष्ठ नेतामानक टिप्पणी अनेक समय बीजेडी को अड़ुआर पकाउछि। एपरिकी बीजेडीर पूर्वतन विधायक तथा एबेकार बांकी विधायक देवीरंजन त्रिपाठी पिता प्रभात त्रिपाठी जो भली कथा कहिथिले ताहा ओडिशा राजनीति को दोहलाई दैथिला। क्षमतासीन समय जीएबी दल बा बीजेडी नेतृत्व संपर्क में कौन नकारात्मक कथा कहते तांको विरुद्ध में तत्क्षणात कार्यानुष्ठान निया जाउथिला। यार सबुठारु बड़ उदाहरण थिले वरिष्ठ नेता प्रफुल्ल खड़ाई। हेले विरोधी आसन में बसवा परे काहींकि सेबळी बड़ कार्यानुष्ठान निया जाइथिबार नजीर सामना को आसी नाही। एबे कोन विद्रोहर भय रहिछि कि बीजेडी भितरे जोंथि लागि उपरोक्त नेतांक विरोध में कार्यानुष्ठान निया जाउ नाही। एभली प्रश्नबाची उंकी मारुछि साधारण रे। तेणु उपराष्ट्रपति निर्वाचन में बीजेडी भाग न नेबा फल निजर राजनीतिक पतियारा बजाय रखिबारे सक्षम हेउछि कि नाही ताहा आगामी समय जना पड़िबो। राष्ट्रीय राजनीति में बीजेडीर विशेष भूमिका नहीं कारण यह एक आंचलिक दल बोली खोद बीजेडी राज्यसभा सांसद सुलता देव स्वीकार करछंती। अर्थात राष्ट्रीय राजनीति में बीजेडीर आग्रह नहीं। दल पाखरे एबे केही लोकसभा सदस्य नाहंती। एणु आगामी दिन में पुणी केउ नेता किभली विस्फोरण करुछंती ताहा देखिबा निश्चित भाबरे रोचक हेबो। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।